ट्रस्ट मी गाइस, ये वीडियो बहुत ही ज्यादा शॉकिंग होने वाली है। तो एक टिकटॉक यूजर था जिसका नाम एलेक्स था एंड वो डोमिनिकन रिपब्लिक में रहा करता था एंड उसके फ्रेंड ने उसे एक वीडियो सेंड करी थी जो कि उसके अपार्टमेंट की सीसीटीवी फुटेज थी, जिसमें दिखाई देता है कि वो अपनी जॉब के लिए अपने रूम से निकल रहा होता है एंड अपने रूम पर लॉक लगा रहा होता है। उसे फ्लोर पर एक ट्रांसलूसेंट फिगर दिखाई देती है, लेकिन एलेक्स का जो दोस्त था वो उसे क्लियरली देख नहीं पाता है। इस वजह से वो सीसीटीवी फुटेज चेक करता है एंड उसमें जो दिखता है वो बहुत ही ज्यादा डरावना था। वीडियो देखो आप।